गुलबर्गा शहर के एमजी रोड पर कृष्णा रेड्डी का आरडीएस फिटनेस जिम ओपन हुआ है, जिसका इनॉग्रेशन 15 अक्टूबर को कृष्णा रेड्डी की मां कॉरपोरेटर विजया लक्ष्मी और वर्ल्ड बॉडी बिल्डर चैंपियनशिप विनर और इंडियन आर्मी से अनुज कुमार के हाथों किया गया है। आरडीएस फिटनेस जिम में टॉप कंपनी के मॉडर्न इक्विपमेंट्स मौजूद हैं और गुलबर्गा शहर में यह कृष्णा रेड्डी का चौथा जिम ओपन हुआ है। इस इनॉग्रेशन में गुलबर्गा शहर के सभी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स और सोशल एक्टिविस्ट, बॉडी बिल्डर्स, फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स यहां मौजूद थे। तमाम मेहमानों ने कृष्णा रेड्डी को एक मॉडर्न जिम ओपन करने पर मुबारकबाद देते हुए शहर के आवाम से जिम ज्वाइन कर अपनी सेहत का ख्याल रखने की गुजारिश की है। और इस इनॉग्रेशन में आए बॉडी बिल्डर अनुज कुमार ने कृष्णा रेड्डी को मुबारकबाद देते हुए कई सारे न्यू टिप्स दिए हैं, जिससे कम वो एक्सरसाइज कर अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। कृष्णा रेड्डी ने इस मौके पर तमाम मेहमानों का आरडीएस जिम इनॉग्रेशन में शिरकत करने पर शुक्रिया अदा कर शहर की आवाम से जिम ज्वाइन करने की गुजारिश की है। और अगर साथ ही कृष्णा रेड्डी ने कहा, अगर कोई आरडीएस जिम की फ्रेंचाइजी लेना चाहता है तो ಅತಿ ಹೆಸರು ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಜಿಲ್ಲೆ, ಅಷ್ಟೇ ಹಿಂದುಳಿದಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಜಿಲ್ಲೆ ಅಂತೇಳಿ ಹಣೆಪಟ್ಟಿತ್ತು. ಇವತ್ತಿನ ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಕಲಬುರಗಿ ಜಿಲ್ಲೆ ಭಾಳಷ್ಟು ನಾವು ಮುಂದೆ ಇದ್ದೀವಿ ಅಂಥೇಳಿ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಅನೇಕ ಅನೇಕ ರೀತಿಯಿಂದ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್, ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಕಾಲೇಜ್, ಜಯದೇವ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಮತ್ತು ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್, ಕೇಂದ್ರೀಯ ವಿದ್ಯಾಲಯ, ESI ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್, ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಇನ್ನಿತರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ರಾಜಕೀಯ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಇರುವ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮತ್ತು ಒಬ್ಬ AICC ಅಧ್ಯಕ್ಷನಾಗಿ ನಮ್ಮ ಡಾಕ್ಟರ್ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನ ಖರ್ಗೆ ಸಾಹೇಬರು ಈ ದೇಶದ AICCಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿ ರಾಜ್ಯಸಭಾ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷದ ನಾಯಕರಾಗಿ ಹೆಸರನ್ನು ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಜಿಲ್ಲೆ. ಈ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಿಂದ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಆಗ್ತಾಯಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಯುವಕರಿಗೆ ಅತಿ ಅವಶ್ಯಕವಾಗಿ ಬೇಕಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಬಾಡಿ ಫಿಟ್ನೆಸ್, ಈ ಬಾಡಿ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಅತಿ ಅವಶ್ಯಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಇವತ್ತು ನಾವು ನಮ್ಮ ಕೃಷ್ಣಾ ರೆಡ್ಡಿಯವರು ಏನು ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶದ ಸುಬೇದಾರ ಅಂಥೇಳಿ ಆರ್ಮಿಯಲ್ಲಿ ಅನುಜ್ ಅವರು ಆರ್ಮಿಯಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ಬಂದು ಇವತ್ತು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಿದರೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೆಸಿದ್ದಾರೆ. ನಾವು ಕೂಡ ಇದರ ಉದ್ಘಾಟನೆಯನ್ನು ಭಾಳ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ನೀಲಕಂಠರಾವ್ ಮುಲಗಿಯವರು ನಾವು ಸೇರಿ ಈ ಭಾಗದ ಯುವಕರಿಗೆ ಮೊದಲು ಮನುಷ್ಯನಿಗೆ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮುಖ್ಯವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ದೊಡ್ಡ ಆಸ್ತಿ ಅಂದರೆ ಹಣ ಅಲ್ಲ, ಮಕ್ಕಳಲ್ಲ, ಯಾವುದೇ ಇದಲ್ಲ, ಅದು ಬಾಡಿ ಫಿಟ್ನೆಸ್ಸೇ ಭಾಳ ಹೃದಯ ಶ್ರೀಮಂತಿಕೆ ಮತ್ತು ಮನುಷ್ಯನನ್ನು ಆರೋಗ್ಯವಂತನಾಗಿ ಕಾಪಾಡಿಕೊಳ್ಳತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಹೆಮ್ಮೆಯ ವಿಷಯ. ಅದನ್ನು ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಯುವ ಪೀಳಿಗೆಯರು ಭಾಳಷ್ಟು ಮುಂದೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಅವಶ್ಯಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಬೇಕಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಲಕರಣೆಗಳು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದೆ. ಆ ಎಲ್ಲ ಸಲಕರಣೆಗಳು, ಎಲ್ಲ ಫಿಟ್ನೆಸ್ಗೆ ಬೇಕಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ಮಷಿನ್ಗಳನ್ನು ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಮತ್ತು ಅವರು ಬಂದು ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಅದರ ಉಪಯೋಗ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳತಕ್ಕಂಥ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಿಂದ ಯಾವ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ರೀತಿಯಿಂದ ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರು ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡ್ಕೋತಾರೆ. ವಿವಿಧ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸಲಕರಣೆಗಳು, ಎಲ್ಲ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಏನು ಬಂದರೆ ಮಷಿನ್ಗಳು ಇವತ್ತು
ಇಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಇದರ ಉಪಯೋಗವನ್ನು ಕಲಬುರಗಿ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಜನತೆ ಎಲ್ಲ ಯುವಜನತೆ ಯುವ ಪೀಳಿಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಇದರ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಕಾಪಾಡಿಕೊಳ್ಳತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಆಗಬೇಕು ಅಂಥೇಳಿನ ಇಂಥ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ ಮಾಲೀಕರಾದ ಕೃಷ್ಣಾರೆಡ್ಡಿಯವರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಈ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಡೀಲಿ ಅಂತೇಳಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತೇನೆ. ಸ್ವರ್ಗ ಶರಣ ವಿಶ್ವೇಶ್ವರ ಹಾಗೂ ಬಂದೇ ನವಾಜ್ ಹಾಗೂ ಉದ್ದು ವಿಹಾರ ಅವರ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದದಿಂದ ಇವತ್ತು ಕಲಬುರಗಿಯ ಬಸವೇಶ್ವರ ಕಾಲನಿಯಲ್ಲಿ ಮೇನ್ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಕೃಷ್ಣಾರೆಡ್ಡಿಯವರ ಮಾಲೀಕತ್ವದಲ್ಲಿ ಏನಿದು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಒಂದು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ದಕ್ಷಿಣ ಮತ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಶಾಸಕರು ಹಾಗೂ ಅಣ್ಣನವರಾದ ಅಲ್ಲಂಪ್ರಭು ಪಾಟೀಲ್ರವರು ಹಾಗೂ ಅನುಜವರು ಹಾಗೂ ಈ ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಇದರ ಮಾಲೀಕರಾದ ಕೃಷ್ಣಾರೆಡ್ಡಿಯವರು ಸಾಕಷ್ಟು ಎಲ್ಲ ಗುಲ್ಬರ್ಗ ಗಣ್ಯರು ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಇದೊಂದು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನೆರವೇರಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಹಾಗೂ ಏನು ಗುಲ್ಬರ್ಗದ ಕಲಬುರಗಿಯಲ್ಲಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಉದ್ಯೋಗಗಳಿವೆ ಹಾಗೂ ಏನು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಭಾಳ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಶರೀರಕ್ಕೆ ಭಾಳ ಮಹತ್ವದ ಒಂದು ಇದು ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಭಾಳ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಇದು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಕೃಷ್ಣಾರೆಡ್ಡಿಯವರು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೂ ಈ ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಸುಮಾರು ಇವತ್ತು ಗುಲ್ಬರ್ಗ ನಗರದಲ್ಲಿ ನಾಲ್ಕು ಬ್ರಾಂಚ್ಗಳಿದ್ದಾವೆ ಅವರು ಸುಮಾರು ಇದು ನಾಲ್ಕನೇದು ನಾಲ್ಕು ಕೂಡ ಅವರು ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಿ ಕಾರ್ಯ ನಿರ್ವಹಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೂ ಏನಿದು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಬಸವೇಶ್ವರ ಕಾಲನಿಯಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಒಂದು 5-6 ಸಾವಿರ ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಫೀಟ್ನಲ್ಲಿ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದ ಬಹಳ ವಿಶಾಲವಾದ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಇದು ಒಂದು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೂ ಇದರ ಸದುಪಯೋಗ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಗುಲ್ಬರ್ಗ ನಗರ ಹಾಗೂ ಗುಲ್ಬರ್ಗ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಜನತೆ ಇದರ ಸದುಪಯೋಗ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಬೇಕು. ಹಾಗೂ ಎಷ್ಟೇ ಹಣವಿದ್ದರೂ ಅದು ಅಷ್ಟು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ನೆಮ್ಮದಿ ಹಾಗೂ ಶಾಂತಿ ಇರೋದಿಲ್ಲ. ಹಾಗೂ ಹೆಲ್ತ್ ಇದ್ದರೆ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಶರೀರ ಒಳ್ಳೆಯದಿದ್ದರೆ ಎಲ್ಲ ಏನನ್ನೂ ಮಾಡ್ಬೋದು ಏನನ್ನೂ ಸಾಧಿಸ್ಬೋದು. ಆ ಹೆಲ್ತ್ ಒಳ್ಳೆಯದಿರೋ ಸಲಕ್ಕ ಕೃಷ್ಣಾರೆಡ್ಡಿಯವರು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಇದೊಂದು ಆರ್ ಡಿ ಎಸ್ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ತೆಗೆದಿದ್ದಾರೆ. ಇದು
मास्टर वर्ल्ड अनुज तालियान और आज कृष्णा भाई ने मुझे इनवाइट किया है आरडीएस फिटनेस जिम की ओपनिंग के लिए। और ये भाई की यहाँ पे फोर्थ ब्रांच है गुलबर्गा में, तो मुझे लग रहा है कि गुलबर्गा में भाई ने ही पूरा कवर करके रखा है फिटनेस के क्षेत्र में। और भाई ने इतनी अच्छी सर्विस जिम की प्रोवाइड की है आप सबके लिए, तो आपको अपनी फिटनेस को मद्देनज़र रखते हुए इस मुहिम की शुरुआत करनी चाहिए अपनी फिटनेस को लेकर, ताकि आप अपने आप को फिट रख सको। और अपने आप को फिट रखोगे तो दूसरों को भी फिटनेस के लिए गाइड करोगे, आपको देख कर कोई दूसरा भी इंस्पायर होगा। अगर सपोज करो किसी ने 10 kg बॉडी वेट कम किया है, बहुत मोटा था, तो दूसरे लोग भी देख के देख इसने मेहनत करके जिम ज्वाइन करके 10 kg बॉडी वेट रिड्यूस किया है, तो क्यों ना हम भी जिम में जाए, क्यों ना हम भी अपनी बॉडी को फिट करें, वेट कम करें, नहीं तो जिन लोगों का वेट कम है वो वेट इंक्रीज करे। तो भाई ने 4 ब्रांच आरडीएस फिटनेस की फोर्थ ब्रांच ओपन की है, तो मैं अपने युवा भाइयों से सभी से निवेदन करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा युवा साथी जिम ज्वाइन करें और अपनी फिटनेस का ख्याल रखें, क्योंकि जैसे कि आप सब देख रहे हो आजकल हार्ट अटैक होना एक नॉर्मल सी बात हो रही है। आज हमारे पास में कोई भी भाई है, कल पता चलता है कि यार वो तो एक्सपायर हो गया, रीज़न हार्ट अटैक। तो ये एक हार्ट अटैक से बचने की एक बहुत अच्छी शुरुआत है जिम ज्वाइन करना, हार्ट अटैक से बचना, बीमारियों से बचना, ये बहुत अच्छा हमारे लिए सॉल्यूशन है। तो अपनी हेल्थ का ख्याल रखो और जिम ज्वाइन करो और अपनी फिटनेस का ख्याल रखो। और गुलबर्गा में आके मुझे आज बहुत खुशी हुई, और भाई से पहले मुझे लगा 4 साल बाद पहले मिले थे, अभी इतने दिन बाद आज मिल रहे हैं तो अच्छा लगा, और सभी गुलबर्गा वासियों से भी मिलकर बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत। सर, आपने आपके कैरियर में आपने जो कड़ी मेहनत की और 2 बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुके, आजकल की जो युवा पीढ़ी है नशे की आदी है, तो उन युवा पीढ़ी के लिए आपके तौर पर युवा भाइयों के लिए बोल रहा हूँ मैं। देखो जैसे कि आप लोगों के सामने मैं हूँ और मेरे सामने और कोई है, तो मैं भी किसी को देखकर कि मुझे ऐसा बनना है, मैं खुद को मोटिवेट करके लेकर आ रहा हूँ और यहाँ तक लेकर आ गया कि मैं 4 बार मिस्टर इंडिया, 1 बार एशिया चैंपियन और 2 बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुका हूँ। लेकिन मेरी ये भूख अभी तक समाप्त नहीं हुई है, क्योंकि इंसान को रहता है मेरा टारगेट, हर कोई टारगेट बनाता है यहाँ से वहाँ का बनाएगा, फिर सोचेगा कि मैं हाफ तक पहुँच जाऊँगा, नहीं मेरा ऐसा टारगेट नहीं रहता कभी, मैं यहीं तक सोचता हूँ, पहले उसको अचीव करता हूँ, फिर वहाँ पे खड़े होकर दूसरा टारगेट बनाता हूँ। तो मैं धीरे धीरे ऐसे करके, मैं कभी नहीं सोचा था कि मैं मिस्टर इंडिया भी बनूंगा, लेकिन आज भगवान ने और आप सबके प्यार ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। इसलिए मैं अपने छोटे भाइयों को भी बोलना चाहता हूँ कि मुझे देखो, नहीं तो किसी और बॉडी बिल्डर को देखो, जरूरी नहीं है किसी दूसरे गेम वालों को देखो, इतने अच्छे अच्छे खिलाड़ी है जो बिल्कुल जमीन से उठ के और आसमान को छू रहे हैं, तो उनको देख के खुद को इंस्पायर करो, उनकी वीडियो देखो, उनकी बायोग्राफी देखो, ताकि आपको कुछ ना कुछ उससे सीखने को मिले और अपने आप को फिट रखो। तो इसलिए नशे से बिल्कुल दूर रहो, और आजकल तो वैसे ही सब चीज़ों में जहर मिला हुआ है, हर चीज़ पॉइजन है, अगर आप इसके दौरान भी नशा करोगे तो आप बिल्कुल जहरीले बन चुके हो, डबल नशा हो जाएगा, डबल पॉइजन हो जाएगी। तो इसलिए वो ऑलरेडी जहर बहुत सारा खा रहे हैं हम लोग, लेकिन दूसरे जहर का सेवन बिल्कुल मत करो। इसलिए अपनी फिटनेस का ध्यान रखो, जितना हो सके फ्रूट्स खाओ, इतने अच्छे अच्छे खाने की चीज़ें हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स खाओ, फ्रूट्स खाओ, और आजकल तो हेल्थ को ध्यान में रखते हुए ऑर्गेनिक शुरू हो गया सब कुछ, तो ज़्यादातर ऑर्गेनिक की तरफ बढ़ो और अपने आप को फिट रखो। जिम में जो लेटेस्ट इक्विपमेंट्स हैं उसके बारे में? हाँ भाई ने तो जितना जिम का इक्विपमेंट है सभी लेटेस्ट ही मंगाया है, बहुत सारे पुराने इक्विपमेंट में देखो मैं भी वर्कआउट किया है, लेकिन मुझे लग रहा है कि जहाँ तक मैं अचीव कर सकता था और भी मैं आगे जा सकता था, लेकिन शायद इक्विपमेंट की कमी से अभी तक वहाँ पे नहीं पहुँच पाया। लेकिन भाई ने अभी जो टॉप लेटेस्ट इक्विपमेंट है वे सब जिम में रखे है, ताकि हमको कम मेहनत करने से ज़्यादा फायदा मिल जाए। तो इसलिए जिम को ज्वाइन करो और इन इक्विपमेंट का आप सब अपनी बॉडी के लिए
फ़ायदा उठाओ। अस्सलाम वालेकुम, मैं कृष्णा रेड्डी साहब को मुबारकबादी पेश करना चाहूँगा। आरडीएस जिम के ओनर कृष्णा रेड्डी साहब हैं, जो हमेशा से कौम के बीच में और कौम के लिए सोचने वाले, दर्द रखने वाले, आज एक जिम की इफ्तिताह अमल में आई है और एक अजीम शख्सियत के साथ जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप दो बार जीते हैं अनोज साहब, उनका भी मैं इस्तकबाल करना चाहूँगा गुलबर्गे में और गुलबर्गे की आवाम के बीच। और मैं तो शायद उतना फिटनेस पे टिप्स नहीं दे सकूँगा क्योंकि मैं ख़ुद इंशाअल्लाह ताला जिम करने की मेरी ख्वाहिश है और मैं शुरू भी करूँगा। कृष्णा रेड्डी साहब, आपके ही जिम में इंशाल्लाह जिम की, तो मैं गुलबर्गे के सारे मेरे साथी और मेरे नौजवान जितने भी हैं उन सबको मैं ये बोलूँगा कि यहाँ पर आए, अपनी फिटनेस करें और हो सकता है मैं खुद भी यही जिम में आ जाऊँ और इसमें काम लूँ। और इंशाल्लाह मैं अनोज साहब से कुछ टिप्स भी लूँगा जिम के लिए। अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं हमारे गुलबर्गा तमाम लोगों के वजह तरफ से हमारे दो बार नेशनल बॉडी बिल्डर्स को अनोज साहब को मैं गुलबर्गे में वेलकम करता हूँ सभी लोगों की तरफ से। जो फिटनेस जो जिम आज कृष्णा रेड्डी जो खोले है वो खुद ही एक जिम के शौकीन है। ये शौकीन ऐसा है कि हम भी पहले एक बार जिम कर चुके हैं, हम भी कोच थे। जब ये फिटनेस जो है यही आखिरी है, पहले अपने हेल्थ को संभालो और अपने हेल्थ अच्छी तरीके से रख लो तो दुनिया में सब कुछ मिल सकता है। लेकिन हेल्थ एक बार गया तो क्या भी नहीं कर सकते। जो ये करे है ये फिटनेस बॉडी बिल्डिंग जो जिम जो खोले है बहुत अच्छा है। गुलबर्गे में मैं समझता हूँ कि ये पहला जिम है कि ऐसा नीटनेस और इतना ब्यूटीफुल जिम दिख रहा है। मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कृष्णा रेड्डी को और हमारे तमाम इधर भाइयों को हार्डली वेलकम, और बॉडी बिल्डर साहब को कहे दिल से हमारे गुलबर्गे को और एक बार सभी गुलबर्गे के लोगों को तरफ से उनको मैं हार्डली वेलकम करता हूँ। जय हिंद। आज गुलबर्गा एमजी रोड पे आज हमारा एक नया ब्रांच आरडीएस फिटनेस आज यहाँ पे ओपन हो चुका है। तमाम गुलबर्गे के पॉलिटिशियंस और मेरे नौजवान, मेरे पूरे भाई लोग आज आके ओपनिंग के अंदर शामिल हुए हैं, उनको सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हमारे मेरे दोस्त और मिस्टर वर्ल्ड अनुज जी ने आज मेरे लिए कीमती वक्त लेके गुलबर्गा आरडीएस फिटनेस को आज आकर ओपनिंग में आज मेरे वालदा के साथ में, वो भी मेरे भाई, मेरे वालदा बोले कि ये भी मेरा बेटा है बोल के, माँ बेटे दोनों मिलके आज आरडीएस फिटनेस को ओपनिंग किए। मैं अनुज भाई को भी शुक्रिया अदा करता हूँ, उतने बिजी शेड्यूल में भी उन्होंने आज टाइम देके आज लगभग 4-5 घंटे हो गए हमारे साथ यहाँ पे हैं। अनुज भाई आज हैदराबाद जा रहे, कल अर्ली मॉर्निंग बेंगलोर के लिए फ्लाइट है। आज आरडीएस फिटनेस देखो, आज हमारे अनुज भाई को देखे तो पर्सनलिटी हमको भी लग रहा है फिर हम भी तैयार होना बोले। हम भी पहले जिम करते हुए आए, पॉलिटिक्स में आते ही वो सिक्स पैक जाके फैमिली पैक हो गए। तो आज गुलबर्गे के नौजवानों को और पूरे यंगस्टर्स को मैं बोलना चाहता हूँ, आरडीएस फिटनेस आइए। कई टिप्स हमारे अनुज भाई अभी हमको दिए हैं हमारे ट्रेनर्स को, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे अनुज भाई के जैसा बनाने का हमारे गुलबर्गे के नौजवानों को बोल के आज मैं बोलना चाहता हूँ। क्यों, ये बॉडी बनाना है तो भाई बहुत मेहनत की है। गुलबर्गे नौजवानों के अंदर वो ताकत है, मगर हमारे नौजवान जो है टाइम वेस्ट कर रहे हैं वहाँ यहाँ बैठ के। हमारे नौजवानों को बोलता हूँ, टाइम वेस्ट मत करिए, जान है तो सब कुछ है, हम फिट है तो दुनिया फिट है। जब पैसा कमाएंगे, दौलत कमाएंगे, जब हालत पर्सनलिटी अगर साथ नहीं दिए तो सब कुछ छोड़ के जाना पड़ता। तो आज मैं भी गुलबर्गे के नौजवानों को बोलना चाहता हूँ, आइए मैं भी सपोर्ट करता हूँ आपको।
सियासत अलग, हेल्थ के चीज़ में सपोर्ट करना बहुत बड़ी बात है। पैसा दौलत तो कोई भी कमाता, हेल्थ कमाना बहुत मुश्किल है। तो आज गुलबर्गे के पूरे नौजवान, आज तमाम, आज MLAs, पॉलिटिशियंस और पूरे पार्टी के कॉर्पोरेटर्स यहाँ पे आए थे। तमाम लीडरों को भी मैं बोलना चाहता हूँ, 24 घंटा आप पब्लिक में रहते हैं, एक घंटा हेल्थ के लिए टाइम दो। एक लीडर के पीछे हजारों कार्यकर्ता फॉलोअर्स रहते, जब लीडर ही फिट नहीं है तो फॉलोअर्स भी तकलीफ में पड़ जाएंगे। तो मैं तमाम हमारे यहाँ पे जो भी मेहमान यहाँ पे आए थे, चीफ गेस्ट होंगे, सब लोगों को मैं बोलना चाहता हूँ, RDS फिटनेस में आइए। और गुलबर्गा के अंदर मेरा ये 4th ब्रांच है, अगर कोई RDS फिटनेस जिम अगर खोलना चाहता तो भी मैं सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ, फ्रेंचाइजी देने के लिए भी तैयार हूँ।